ऐसे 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 नहीं करना, ऐसे करना, ऐसे ऐसे करना, सीधा बिल्कुल नोजी से। ठीक है, अब क्या करना है, ये एयर ट्यूब आता है इसके साथ, तो इसका एक एंड लगेगा आपके इसमें, ऐसे नीचे से फिट हो जाएगा, ये देखिए। ओके, विल पुट इट हियर एंड देन व्हाट वी विल डू इज वी विल अटैच दिस ट्यूब to this. Hi guys, welcome back to our channel. I hope आप सब लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे और खुश होंगे। आज का ये व्लॉग मैं उन सभी पेरेंट्स के लिए बना रही हूँ जिनके बच्चे अभी टॉडलर एज में हैं, स्कूल जाना जस्ट उन्होंने स्टार्ट किया है, एंड पेरेंट्स जो चैलेंज फेस कर रहे हैं रिगार्डिंग द हेल्थ फॉर देयर किड्स। मेरा बेटा अद्वैत, जैसे कि आप अगर मेरे व्लॉग्स फॉलो करते हैं तो जानते होंगे कि अब 3 साल का हो चुका है, प्ले स्कूल जाना उसने स्टार्ट किया है, और हमारे लिए जो सबसे ज़्यादा चैलेंज आ रहा है वो आ रहा है कंसर्निंग हिज हेल्थ। उसका रनिंग नोज़ और कफिंग बहुत ज़्यादा है। इट्स लाइक वो जब सोता है तो हमें फील होता है कि उसको चेस्ट में काफ़ी कंजेशन है, और नोज़ ब्लॉक की वजह से वो रात में ठीक से सो नहीं पाता है। सो फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम अद्वैत की कफिंग के लिए डॉक्टर हैज़ सजेस्टेड टू यूज़ अ नेबुलाइज़र। मैंने आज तक नेबुलाइज़र यूज़ नहीं किया है। आप में से बहुत सारे पेरेंट्स होंगे जिन्होंने अपने बच्चों को नेबुलाइज़र ज़रूर दिया होगा, बट फॉर मी इट्स अ फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस एंड आई एम नॉट सो श्योर कि अद्वैत उसको किस तरह से लेता है। वी विल सी, बट द फर्स्ट कैच इज़ वी हैव टू गिव हिम द नेबुलाइज़र। China, Advait, do you know what is this? This is baby mask. What is this? वाह, अभी हम इसको ऐसे, अब देखो हाथ नीचे करो, आप बताना कंफर्टेबल है ना? ऐसे करो, ऐसे करो। हाँ, हाँ, ब्रीथ इन ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन ब्रीथ आउट, हैंड मत करो, अभी नहीं। ओके, सिंस वी आर यूजिंग नेबुलाइज़र फॉर द फर्स्ट टाइम, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि ये थोड़ा सा पहले एडजस्ट हो जाए और उसके बाद देखते हैं हाउ ही विल टेक दिस। मुझे अद्वैत डॉक्टर अद्वैत, मुझे थोड़ी सी कोल्ड हो रही है। यहाँ पे इधर से चेक करो। So Advait is playing doctor with his papa. डॉक्टर अंकल, आप क्या करेंगे डॉक्टर अंकल? आप मुझे मेडिसिन दोगे? आप मुझे ऐसा मास्क दे दो डॉक्टर अंकल प्लीज, मैं भी खेलूंगा इससे, मैं इससे ठीक हो जाऊंगा लगा के, प्लीज। ऑर्डर कर दोगे? ये आपका है, इसे आप लगा के करोगे? ओके, और मेरा कहाँ है? ऑर्डर कर दिया? कब तक आएगा डॉक्टर अंकल? थोड़ा टाइम लगेगा। कितना टाइम लगेगा? थोड़ा सा? इतना सा? कितना सा? इतना? ठीक है डॉक्टर अंकल। डॉक्टर अंकल, मैं आपके लिए एक मशीन भी लेके आया हूँ बहुत अच्छी। दिखाऊं? चलो, ये उतार दो। चलो अद्वैत, सरप्राइज मशीन आपके लिए। वाओ चीना, बोले ये मशीन में क्या है? वाओ चीना, थोड़ा दूर है ना, करंट भी आता है इसमें, थोड़ा सा पीछे बैठो। वाओ, इसमें वायर है क्या? वाओ, पापा मास्क। थैंक यू चीना सरप्राइज के लिए। चीना, दिस इज मेडिसिन चेम्बर। व्हाट इज दिस? मेडिसिन चेम्बर। ओके, इसमें मेडिसिन डाल दो। इसमें मेडिसिन नहीं डालते, इसमें वो डालते हैं चॉकलेट मेडिसिन। हाँ, अभी देखो, चॉकलेट मेडिसिन डाल दो। यू नो व्हाट इज दिस? दिस इज इसमें वाटर डालो। मशीन चीना की। ये नहीं, दिस इज नॉट बीपी मशीन, दिस इज नेबुलाइजर। व्हाट इज दिस? अगर दोनों में देख रहा स्लोली सिखा रहा हूँ। ये मशीन हम दूर रखेंगे। ओके ओके, विल पुट इट हियर
and then what we will do is we will attach this tube to this. Okay, Now. and then we will attach this tube to this medicine container. Now. Okay, Okay, now. and what we will do is we will attach this with this, and then we will put the mask. Wait. Oh वाओ, क्या इसमें से चॉकलेट आएगी क्या? और इसको हम करेंगे फिर दूर से स्टार्ट। बुल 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 बुल, इसमें से ऐसे आएगा बुल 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 बुल, मस्ती आएगी। फिर यहाँ पर प्लेइंग है, खेलने वाला है। चॉकलेट। अभी डालेंगे इसमें चॉकलेट मस्त मस्त। फिर इसमें से चॉकलेट की आप ऐसे करते हो ना, वाओ इतनी है। फिर अपन करेंगे ब्रीद इन, और इसको पहन के अपन क्या देखेंगे? जेसन। क्या देखेंगे? ये सर। इसको पहन के ऐसे बैठ जाएंगे, ऐसे ऐसे बैठेंगे हम इसको पहन के। इसको लगा लेंगे, आप इसको लगाओ लगाओ, आप ही लगाओ, मैं नहीं लगा रहा, बहुत दूर है आपका। वेरी गुड। और इसको हम ऐसे लगा लेंगे और फिर बैठ के आराम से क्या देखेंगे? जेसन। ऐसे करेंगे। ओह आज तो मैं बहुत थक गया हूँ, आज मुझे थोड़ी सी एनर्जी चाहिए, मैं इसको लगा के थोड़ी सी एनर्जी लूंगा। yippee! बोलो। क्या बोलूं? मैं हैं? बोलूँ क्या? दिस इज मेडिकेशन टैंक। इसके अंदर यहाँ से दवाई डाली जाती है, ठीक है। और ये इंस्टॉलेशन कैप है, तो इसका लॉक होता है। ये ऐसे आपने यहाँ करा और इसको कर दिया बंद। तो करना ये है कि आपको इसमें आप जितनी भी डॉक्टर ने दवाई प्रिस्क्राइब करी है वो इसके अंदर डाल के, ध्यान रखना ये चीज़ रहे इसके अंदर। इसको क्या, ये वेपोराइज़र है, ठीक है। इसको यहाँ पे पहले लगाना ज़रूरी है, ये लगेगा। उसके बाद ये इसके ऊपर ऐसे सेट हो जाएगा और इसको लॉक कर देंगे मेडिकेशन डाल। तो अभी हम इसमें अब मेडिसिन डालते हैं, चॉकलेट मेडिसिन। चीना के लिए, अद्वैत के लिए चॉकलेट मेडिसिन आई है। ये है चीना की चॉकलेट मेडिसिन। ये हम डाल देंगे इसमें। मेडिसिन डालेंगे इसमें, दो डालेंगे। एक बार में एक बार में दो। तो इसको हम ओपन करते हैं। डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेगा आपका, वो आपको डालनी है कि ज़रूरी है, तो हमारे डॉक्टर ने किया है तो हम इसको डाल दें। थोड़ी सी गिर गई, कोई बात नहीं। आओ ठीक है, हमने ये डाल दिए इसमें, दोनों चॉकलेट मेडिसिन इसमें डाल दी अंदर। अब इसको हम कर देंगे लॉक। अब ये हो जाएगा ऐसे, हमने इसको कर दिया लॉक, ठीक है। अब क्या करना है, ये एयर ट्यूब आता है इसके साथ, तो इसका एक एंड लगेगा आपके इसमें, ऐसे नीचे से फिट हो जाएगा, ये देखिए। और दूसरा एंड जो लगेगा वो इसका लगेगा। इसको अच्छी से आप टाइट करके दबा के लगा दें। ये हो गया सेट। एंड दिस इज मास्क। मास्क ऐसे मास्क लगाओ, इसमें आगे फिट करो। हाँ, इसको सीधा रखना बेटा। गुड। अब वेट करना। अब हम इसको स्टार्ट करेंगे। Let's see what happens. ठंडी हवा आ रही है, मजेदार आई है, ठंडी ठंडी हवा, ठंडी ठंडी हवा। आजा स्टॉप पापा स्टॉप। पिचकारी। आपको पता है अद्वैत नेबुलाइजर लेने में इतना रो रहा है जैसे छोटे बच्चे रोते हैं। बताओ इसको कि हम इससे नहीं डरते। पिचकारी डालना पापा। पिचकारी पिचकारी। गरम नहीं है, गरम नहीं है। मुंह बंद, मुंह बंद। बस नोजी से सांस लो। ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद इन कर, ब्रीद इन कर। ब्रीद इन, ऐसे ही मजा आ रहा है ना। ब्रीद इन, ब्रीद इन,
पापा ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। पापा निकाल दो। देखो नोजी निकल गई ना। देखा, ब्रीद इन, ब्रीद इन। ठंडी हवाई, मुंह बंद रखो, सिर्फ नोजी से लो। मुंह बंद, नोजी से देखो ऐसे। हाँ, योगा कर लो योगा। ठंडी हवा आ रही ना, अब इसको मास्क में लेगा और ठंडी आएगी। लगाऊं? नाउ विद द मास्क। स्टॉप पापा। ओके, मास्क में। नाउ वी विल ट्राई दिस विद द मास्क। सांस नोजी में लो। लगाना नहीं है। अरे नहीं लगाना, दूर ही है तो दूर रख रहा हूँ। नोजी में सांस लो। वाओ, लगा दो। मेरे ऊपर पानी मत डालो। अच्छा दोस्तों को थम्स अप दिखा दो अगर सही लग रहा है तो। नहीं लग रहा तो थम्स डाउन। कैसा है? थम्स अप, थम्स डाउन। नोजी से सांस लो। ब्रीद इन, नोजी, Thumbs up, ब्रीद thumbs down, इन, Advait. नोजी से ब्रीद इन, Thumbs up. थम्स अप करो। नोजी से ब्रीद इन, नो नोजी से ब्रीद डाउन इन। डाउन ठंडी हवा आ रही है गरम, पहले मुझे बताओ। ठंडी हवा आ रही है, गर्म आ रही है? ऐ झूठी। नोजी से लो सांस। अब गरम आ रही है। हाँ, झूठी नहीं बोलते। नोजी से सांस लो। बाहर मत निकालना। आप अपना आप आप पकड़ ही लो। अभी पकड़ लो। ऐसे पकड़, इसको पकड़ लो, इसको पकड़ लो। खत्म हो गया। दोनों हैंड से पकड़ो। दवाई खा- नोजी से सांस लो। अब छोड़ दो। हाँ, आप ही अभी पकड़ लो। नोजी से सांस लो। वो अपने आप खेलने दे उसको, अपने आप। टीना थम्स अप। ए जान से मत कर, थम्स अप। अगर खेल ले फिर मैं इसको बंद कर दूंगा थोड़ी देर में। नोजी से सांस ले रहे हो हम काफी क्यों नहीं आ रही मुंह में? आप पहले। अरे टॉफी नहीं है, टॉफी ऐसी आती है वो बन के, ठंडी ठंडी हवा बन के। ऐसे नोजी से लो। ब्रीद इन, मैं चेक कर रहा हूँ डॉक्टर बन के। ब्रीद इन, नोजी से ब्रीद इन, ब्रीद आउट, नोजी से ब्रीद इन। तुम्हारे तक- नोजी से ब्रीद इन किया आपने? एक सेकंड वापस लगा, वो सही नहीं So almost after 20 minutes of struggle, करना है। finally अद्वैत comfortable हुआ है अभी after रुको, वहाँ से ऑन, 20 minutes of our struggle. यहाँ से ऑन करते हैं, ठीक है? लगा दो। आप ही लगाओ यार, मैं क्यों लगाऊं सब चीजें। लगाओ अपने आप मास्क, पकड़ो। अरे यार, ये कहाँ लगा है? ये पकड़े रहना हैंड से। ओके ओके, डन कर दो। कटपट कर दे रहा ना, जैसे जैसे तो चालू होता है। रुको 1 2 3 स्टार्ट। नहीं 1 2 3 4 5 स्टार्ट। स्टार्ट करो फिर। 1 2 3 4 5 स्टार्ट। नोजी से सांस लो। ब्रीद इन। थूकना नहीं बेटा, है ना? थूकना नहीं है, थूकना नहीं है इसमें। देखो जम गया। नहीं खत्म हो गया दवाई, फिनिश हो गई। नहीं है थोड़ी सी अभी। चीना अभी एक टर्न हो जाएगा, देना जरा। इस बार अब और दांत देना। बस अब चीना को लास्ट टाइम दूंगा मैं। आपको पता है इससे क्या होगा अद्वैत? आपकी कफिंग ठीक हो जाएगी। क्या होगा? वेट बेटा, वेट। आपको पता है ये क्या है? हाँ, क्या है ये? कफिंग कफिंग मारती है। नोजी से ब्रीद इन, नोजी से, नोजी से ब्रीद इन, नोजी से ब्रीद इन, सब्जियों पर धनिया डालो। नोजी से ब्रीद अरे इन, बाबा, अरे नोजी से ब्रीद इन, नोजी से ब्रीद इन। सब्जियों पे धनिया ऐसे ऐसे डालो। ऐसे नहीं करना, ऐसे करना। हम सब्जियों पे ऐसे हाँ, ऐसे करना, सीधा बिल्कुल। पानी आया। नोजी से ब्रीद इन। अरे ऐसे ऊपर नहीं करना बेटा, ऊपर पानी आया। हाँ, ऐसे ऊपर नहीं करना उसको, ऐसे रखना, नहीं तो वो होगा नहीं ठीक। छोड़ दो। ऊपर नहीं करना, सीधा रखना, ऐसे। अब ऊपर पानी आया। ब्रीद इन, पानी ब्रीद इन। ऊपर नहीं करना बेटा, वो चलेगा ही नहीं, बनेंगे नहीं उससे, ये ठंडी हवा आएगी नहीं उससे अगर आप ऊपर कर लोगे तो। अब इसको लगा। दिस इज़ समथिंग न्यू विच आई हैव लर्नड एंड आई थॉट कि मेरे को आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए ये एक्सपीरियंस, ताकि और भी पेरेंट्स को इससे काफ़ी हेल्प मिले। बिकॉज ये एक ऐसा फेज़ है जिसमें आई एम श्योर बहुत सारे पेरेंट्स
चैलेंज फेस करते हैं, वरी हो जाते हैं अगर उनके बच्चों का कोल्ड और कफ नहीं जा रहा है तो खाने में कोई ज़्यादा परहेज नहीं करना है, बट बिकॉज इसको कफिंग है वी आर गिविंग हिम सोफिट इंस्टेड ऑफ नॉर्मल मिल्क, क्योंकि मिल्क से कफ जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा बनने के चांसेस होते हैं। बट अगर हम मिल्क दे रहे हैं एंड स्पेसिफिकली वार्म मिल्क दे रहे हैं बच्चे को, तो सोते टाइम बच्चे को मिल्क नहीं देना, क्योंकि उससे कफिंग और ज़्यादा ट्रिगर हो जाती है और बच्चा वॉमिट कर सकता है। कुछ चीज़ें जो मैं घर पे फॉलो करती हूँ जो अद्वैत को काफ़ी आराम देता है वो है हनी जिंजर वाटर, या थोड़े से ल्यूकवार्म वाटर में हनी मिला के मैं उसको देती हूँ। घी मैं थोड़ा कम दे रही हूँ अभी क्योंकि उसको कफिंग है। एंड रेस्ट खाने पीने में एवरीथिंग इज़ नॉर्मल, जो भी वो खाना चाहता है वो सब हम उसको दे रहे हैं। सो देयर इज़ नो सच प्रिकॉशंस दैट वी आर टेकिंग केयर ऑफ एक्सेप्ट कि रूम टेम्परेचर हमारा काफ़ी नॉर्मल रहे। बात भी ल्यूकवार्म वाटर से ही देती हूँ, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी नहीं यूज़ कर रही हूँ। पीने का पानी भी नॉर्मल रूम टेम्परेचर का ही हम यूज़ कर रहे हैं। सो या आज के लिए इतना ही। आई होप आपकी भी पेरेंटिंग जर्नी सिंप्लीफाई हो और इस वीडियो से आपको थोड़ी सी हेल्प मिले इन केस अगर आपके बच्चे को कोल्ड या कफ से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो। Until next time, please take good care and have a good time with your little ones. Bye bye.